बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? खैरियत से हैं? ठीक-ठाक हैं? अच्छा तो भाई दोस्तों, आज मौजूद है अलमदीना कैटल फार्म पे और आज आप लोगों को अलमदीना कैटल फार्म से शौक कराने जा रहे हैं। माशाल्लाह भाई, यहाँ का एनवायरनमेंट पहले आप दिखाओ। अच्छा तो भाई दोस्तों, माशाल्लाह से भाई माशाल्लाह आप लोगों ने निकलवा लिया सबसे पहला नगीना और निकलवा लिया भाई टाइगर प्रिंट की बछड़ी भाई माशाल्लाह। अल्लाह पाक नजर बस से बचाए भाई। आप लोग चेक करें माशाल्लाह, क्या खूबसूरत भाई टाइगर प्रिंट है और टाइगर प्रिंट और वो भी मिड रेंज के अंदर। भाई मतलब मैं तो समझता हूँ शौकीनों आप लोगों के दिल पे छुरियां चल रही होंगी भाई माशाल्लाह। टाइगर प्रिंट की बछड़ी, जरा फेस इस तरफ करो भाई, साथ दीदार कराओ जरा इसका, सही है दीदार कराओ। ओए होए होए होए, क्या बात है भाई, क्या बात है माशाल्लाह। बुरी नाक में बछड़ी का भाई माशाल्लाह, आप लोग प्रिंट चेक कर सकते हैं बछड़ी का। आप लोग भाई पूरा वजूद चेक करें भाई माशाल्लाह। कमर भी आप लोगों को यहीं से दिख रही है और हाथ पैर भी आप लोगों को यहीं से दिख रहे हैं माशाल्लाह। सर पे जो है इसके माथे पे एक पान का पत्ता है सफेद कलर का। क्या ही बात है भाई शौकीनों माशाल्लाह। अभी तो 6 महीने बाकी हैं और सर्दियों की खुराक बाकी है। जब सर्दियों की खुराक इसको लगेगी तो सोचें आप लोग कि भाई माशाल्लाह बछड़ी का क्या वजूद होगा, क्या लेवल पे होगी बछड़ी भाई माशाल्लाह। अच्छा तो भाई दोस्तों माशाल्लाह भाई, पहले नंबर पे बछड़ी निकलवा ली आप लोगों ने, लाल अबलग बछड़ी। क्या ही बात है भाई, बछड़ी की क्या कलर है बछड़ी का भाई माशाल्लाह। अल्लाह पाक नजर बद से बचाए बछड़ी को भाई। आप लोग देखें चारों पैरों में मोजा है भाई बछड़ी के, 2 पैरों में बड़ा मोजा है और 2 पैरों में जो है भाई छोटा मोजा है भाई माशाल्लाह। मैं आप लोगों को पहले पॉइंट चेक कर रहा हूँ भाई। लाल अबलग बछड़ी है माशाल्लाह, पली हुई वजनदार बछड़ी है और माशाल्लाह भाई सर पे पान का पत्ता है। जरा सर मुँह सरफ करो उसका माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। क्या ही बात है, अल्लाह पाक नजर बद से बचाए। बहुत पली हुई भाई माशाल्लाह, सीना अच्छा, कमर अच्छी और अभी तो भाई 6 महीने की खुराक है बाकी है। जो सर्दियों की मेन खुराक है वो भी इसको लगेगी तो इंशाल्लाह ताला अभी आप लोगों को अपना जो है जोबन दिखाएगी माशाल्लाह। चलाते हुए ले आओ भाई ज़रा इसको। ये भाई पुट्ठा चेक करें भाई माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या ही बात है भाई, क्या ही बात है, ज़बरदस्त। शौकीनों, नापे जालर के शौकीन, नापे जालर के शौकीन हाजिरी लगाएं भाई। जो कहते हैं डब्बा प्रिंट चाहिए, चीना प्रिंट चाहिए भाई, चोलिस्तानी पाकिस्तान की कराची की नस्लें चाहिए तो भाई माशाल्लाह उनके लिए हाजिर है भाई चोलिस्तानी बछड़ी। और बछड़ी का प्रिंट भाई माशाल्लाह, ज़रा मोहरे से हटा दो हाथ, मोहरे से हाथ हटाओ ताकि कान वगैरह नजर आए भाई माशाल्लाह। दोनों कान काले, आंखें चश्मीली, नाक भी भाई माशाल्लाह फुल काली मतलब ब्राउन और कलर प्रिंट माशाल्लाह भाई। झालर, सीना आउट क्लास भाई माशाल्लाह और चारों पैरों में भाई माशाल्लाह ब्राउन कलर का मोजा। चोलिस्तानी भाई माशाल्लाह, चोलिस्तान के भाई माशाल्लाह सहराओं की शान माशाल्लाह, आन बान शान माशाल्लाह। आप लोगों को ज़रा सी भाई सीना चेक करें आप लोग, सीने बात डालो ज़रा इसके, सीना चेक करें माशाल्लाह भाई। पली हुई बछड़ी है, ऐसा नहीं है कि माशाल्लाह भाई बहुत ज़बरदस्त पली हुई है। और अभी तो मैं बार बार कह रहा हूँ खुराकें वाकई हैं। पलाई सर्विस भी अवेलेबल है भाई अलमदीना कैटल एंड गोट फार्म पे। पलाई सर्विस भी आप लोग करा सकते हैं यहीं पे, यहीं से ख़रीदें, यहीं पे पलवाएं। अगर आप लोग कहीं और ले जाना चाहते हैं तो कहीं और भी ले जाएं, कोई टर्म एंड कंडीशन नहीं है माशाल्लाह। अच्छा भाई, इस वाली साइड पे जो है वो खाली छिलका बिक रहा है, इस साइड पे जो है खल, चना अट्टी और दलिया। सही है, ये खल ऊपर की तरफ आ रही है ना, आप लोगों को दिख रही होगी माशाल्लाह भाई। और अभी यहाँ पे जो है भूसा भूसा इन लोगों ने फैला दिया है कुत्तर के नीचे। अच्छा, कितने जानवरों का वंडा बन रहा है? 55 जानवरों का जी, 55 जानवरों का वंडा बन रहा है भाई। वंडा बनते हुए भी दिखाएंगे, वंडा आप लोगों को जो है जानवरों को खिलाते हुए भी दिखाएंगे और आप लोगों को ये भी दिखाएंगे जानवर कितनी रगबत से खाता है। ये चेक करें भाई शौकीनों, माल आना शुरू हो गया भाई मैदान में। क्या बात है भाई, क्या बात है। ये आ रहा है भाई खल, दलिया, चना अट्टी और ये ऊपर से आ रहा है छिलका। अच्छा तो भाई दोस्तों, गुलाबी ब्यूटीज़, लाल अबलग ब्यूटीज़, काली अबलग ब्यूटीज़ भाई माशाल्लाह वंडा खाने में अपना मसरूफ़ हैं। ये चेक करें भाई आप लोग, वंडा शुरू हो चुका है और सब भाई सबकी गर्दनें जो हैं अपने अपने काम की तरफ हैं, वंडा निपटाने की तरफ है भाई माशाल्लाह। ये चेक करें आप लोग, क्या ज़बरदस्त भाई माशाल्लाह, रगबत के साथ वंडा खा रही है भाई। लाल अबलग बछड़ी माशाल्लाह भाई, लाल अबलग कलर। मैंने आप लोग बार बार बता रहा हूँ माशाल्लाह, शौकीन जो है ना वो पहचानने वाले चीज़ को पहचान जाए भाई माशाल्लाह। ये सिर्फ मैं आप लोगों को पैरों की तरफ मैंने कैमरा किया हुआ है, बाकी समझ जाए पॉइंट क्या दिखाना चाह रहा हूँ मैं आप लोगों को। चारों मोज़े भाई, चारों मोज़े माशाल्लाह। छलबे के मनाजिर आप लोगों को दिखा रहा हूँ भाई। ये मीज़ान का डालडा घी डाला है भाई अभी इसमें, ये आप लोग चेक करो और फुल तेज़ आंच पे भाई लगा हुआ है। ये हलवा बन रहा है भाई जी, हलवा बन रहा है भाई। और गुड़ हलवा और आटा, गुड़ आटा और हलवा। क्या बात है भाई, क्या बात है। सर्दियों की रातें हैं तो गुड़ और हलवा चल रहा है भाई। घी का मतलब यही है कि गुड़ और हलवा। तो इंशाल्लाह जो है आप लोगों को अभी जानवरों की पलत भी दिखाएंगे, जानवरों का जो है आप लोगों को हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन भी दिखाएंगे आप लोगों को। ये क्या है भाई? ये पानी है और गुड़ है। ये पानी और गुड़ है, दोनों मिला हुआ है? मिला हुआ है, दोनों मिला हुआ है भाई। गुड़ को भी मतलब वो तुमने कर लिया है, गर्म करके गीला कर लिया। सही है, गुड़ को जो है इन्होंने गर्म करके शीरे के फॉर्म में ले आए। अभी जो है इंशाल्लाह जब देंगे तो आप लोगों को दिखाएंगे। ये आटा आ गया भाई, चक्की का आटा जी। सही है, जो घर में इस्तेमाल चीज़ें होती हैं वही चीज़ें जो है अपने जानवरों को हम लोग खिलाते हैं भाई माशाल्लाह। ये चेक करें भाई दोस्तों माशाल्लाह, 300 ग्राम का जो है पर जानवर, चाहे छोटा जानवर हो चाहे बड़ा जानवर हो।
पर जानवर 300 ग्राम जो है भाई पेड़ा बनता है और गर्मा गर्म है भाई, हाथ भी जल रहा है इसका, चेक करो भाई, बेहतरीन भाई। अभी खिलाते हैं आप लोगों को, दिखाते हैं माशाल्लाह। ये जो है वो लड्डू दल गया पेड़ा हलवे का ना भाई माशाल्लाह। ये देखो 300 ग्राम जो है पेड़ा दलता है। और जानवर जो है ना, इसमें एक एडवांटेज ये होता है कि जानवर को जो है पकड़ के मुंह ऊपर करवा के नहीं खिलाना पड़ता, जानवर खुद ही जो है ना वो अपने रगबत से शौक़ से खुद ही खा जाता है। ये देखें आप माशाल्लाह, दूसरे निवाला उसने मारा है और जो है वो बराबर कर दिया उसने, ठीक है, इसने भी जो है बराबर कर दिया माशाल्लाह। ये आप लोग चेक कर सकते हैं। और बाकी है कि इंशाल्लाह अभी आप लोगों को जो है काफ़ी सारी वीडियोस मिलेंगी बिफ़ोर आफ्टर की भी, और उसके अलावा दीगर काफ़ी सारी चीज़ों की मैं आप लोगों को दिखा दूँ। तकरीबन जानवर जो है ना, हर जानवर भाई माशाल्लाह जो है वो किसी को उठा के नहीं देना पड़ता, सब जानवर जो है माशाल्लाह खुद ही शौक़ से और लगन से खा लेते हैं भाई। ये देखें माशाल्लाह। और जब ये घी लगता है, घी का जो हलवा लगता है, तो इससे जो है काफ़ी सारे बेनिफिट्स भी होते हैं इसके। बेनिफिट्स पे जो है अभी फ़िलहाल हम नहीं आएंगे, बेनिफिट्स वाली वीडियो जो है इसकी कि सूजी के हलवे का क्या वो बेनिफिट है, उसकी वीडियो जो है हम अलहदा बनाएंगे। अच्छा तो भाई दोस्तों माशाल्लाह भाई आप लोगों को दिखा रहा हूँ मैं काला अबलग बछड़ा, और द आइकॉनिक काला अबलग बछड़ा है भाई माशाल्लाह। और ख़ूबसूरती इसकी माशाल्लाह आप लोगों के सामने है, काला अबलग भाई प्रिंट है इसका। और मैं आप लोगों को पीछे होकर दिखाऊं तो ये बछड़े का भाई माशाल्लाह से वजूद है, ठीक है। बछड़े का आप लोग वजूद चेक करो, बछड़े का आप लोग प्रिंट चेक करो, ठीक है। छोड़ दो झालर को, छोड़ दो, ढीला छोड़ दो, चला के लाओ एक चाल माशाल्लाह भाई। ये बैग चेक कर लें आप लोग बछड़े की, बहुत ज़बरदस्त भारी बछड़ा है। और अल मदीना कैटल फार्म का भाई माशाल्लाह शान है भाई, ये चेक करें, ज़बरदस्त भाई ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह। ये भाई अवेलेबल फॉर सेल है, जिस भाई को चाहिए वो कांटेक्ट कर सकता है। और अल्लाह पाक नज़र बस से बचाए भाई, बड़ी हसीन चीज़ है, जिस भी करके कुर्बानी पे जाएगी ये इंशाल्लाह 4 चांद लगेंगे माशाल्लाह। बाकी आप लोगों को मैंने दिखाया, घी का हलवा चल रहा है भाई बछड़ों का, तो घी का हलवा जब चलेगा तो इंशाल्लाह सीना ही ऐसा बनाएगा और कमर अपनी इतनी खोलेगा ना ये इंशाल्लाह कि अनएक्सपेक्टेड काम हो जाएगा इंशाल्लाह। अभी जब 6 महीने रहेगा, 6 महीने की इस पर पलाई लगेगी। और अगर आप लोग चाहें तो इस पर अच्छा वाला पैकेज भी आप लोग लगवा सकते हैं, मतलब जो है दूध भी चलवा सकते हैं आप लोग इसमें। तो वो पैकेज आप लोग फिर कांटेक्ट कीजिएगा अब्दुर्रहीम भाई से, या फिर मुझसे जो है इंशाल्लाह फिर मैं आप लोगों को बता दूँगा। दोस्तों ये चेक करें भाई माशाल्लाह, भूरा बछड़ा है, नाक बिल्कुल जो है भूरी है इसकी, कॉफ़ी कलर है इसका, प्रिंट इसका भाई माशाल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त है। जो भाई लोग भूरे के शौकीन हैं, आंखें भी कच्ची आंखें भूरी, कान भी बिल्कुल भूरे हैं इसके माशाल्लाह, भारी बछड़ा है। और जो भाई कहते हैं कि भाई नाफा जायदा वाला बछड़ा चाहिए, उनके लिए भाई माशाल्लाह ये कलेक्शन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ज़रा इसकी नाक दिखाओ, रिंग छोड़ो, उसकी रिंग छोड़ो, ये देखो भाई नाक आप लोगों ने देख ली होगी, चला के लाओ उसको ज़रा। सलामी भी इसकी बड़ी ज़बरदस्त है भाई माशाल्लाह, देसी बछड़ा है। और बैक वगैरह इसकी उससे भारी है भाई माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अल्लाह पाक नज़र बच्चे बचाए माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। ये भी फॉर सेल के लिए अवेलेबल है, जिस भाई को चाहिए वो कांटेक्ट कर सकता है मुझसे माशाल्लाह। अल्लाह पाक नज़र बच्चे बचाए। सीना वगैरह जैसे कि मैंने आपको बताया, इसने माशाल्लाह अच्छा सीना वगैरह बनाया हुआ है, तो सीना वगैरह आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। घी मक्खन वगैरह चल रहा है इन लोगों का, मक्खन चल चुका है इनका, घी जो है अभी चलेगा इनका, ठीक है। घी भी चल रहा है, मैंने अभी आप लोगों को दिखाया, पेड़ा वगैरह जो बना हुआ है सही है माशाल्लाह, हलवा चल रहा है इनका। तो इंशाल्लाह जो है ना रिज़ल्ट आप लोगों को दिखेगा सर्दियों के बाद। ये कमर चेक करें भाई माशाल्लाह, इसकी कमर ज़बरदस्त कमर है भाई माशाल्लाह, बड़ी चौड़ी कमर का बच्चा है। अल्लाह पाक नज़र बस से बच्चा है, जाने दो भाई। अच्छा तो भाई दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं इसी बूढ़े बछड़े के साथ। वीडियो पसंद आई तो लाइक फॉलो शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जाना चाहूँगा अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंशाल्लाह जो है ना आप लोगों को भी अच्छा कंटेंट मिलता रहेगा, बहुत बेहतरीन कंटेंट मिलेगा इंशाल्लाह।